हेलो गाइस, वेलकम यू ऑल। कई बार बुक्स में हम देखते हैं सॉल्यूशंस क्वेश्चंस के तो बहुत लेंथी लेंथी दिखते हैं, बट जो क्वेश्चन हम याद कर रहे हैं उसको एक बहुत बेहतरीन तरीके से करते हैं और अपने को बिल्कुल भी लेंथी करने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ करते हैं, देखिए। इन कवरिंग ए डिस्टेंस ऑफ 30 किलोमीटर्स x takes 2 hours more than y, but if x doubles his speed then he would take 1 hour less than y. x पोजिशनल स्पीड इज, हमें x की पोजिशनल स्पीड बतानी है। तो सबसे पहले तो आपको एक चीज नोट करनी चाहिए कि हमारा जो डिस्टेंस है वो चेंज नहीं हुआ। हमारा जो डिस्टेंस है वो 30 किलोमीटर है। तो आप मुझे बताइए, यदि x की स्पीड x है, हम मान लेते हैं टोटल उसको जो टाइम लगता है वो t आवर्स लगता है। कब लगता है? जब x की स्पीड है। अगर x अपनी स्पीड डबल कर ले, यही कहना भी क्वेश्चन में, x यदि अपनी स्पीड डबल कर ले, तो आप ये बताइए डिस्टेंस अगर सेम है, कोई बंदा अगर अपनी स्पीड डबल कर ले तो ऑब्वियसली उसका टाइम क्या हो जाएगा भाई? हाफ हो जाएगा। ठीक है ना? टाइम क्या हो जाएगा? हाफ हो जाएगा। तो कहना ही से पहले उसे t टाइम लगता था, अब कितना लगता है? t/2 लगता है। आप ये बताइए, पहले वो 2 घंटे लेट पहुंचता था भाई से, अब 1 घंटा जल्दी पहुंचना है, तो अल्टीमेटली उसने कितना टाइम सेव कर लिया? उसने 3 घंटे सेव कर लिए। वो 3 घंटे कैसे सेव हुए? पहले t लगता था, अब t/2 लगता है, तो क्या मैं बोल सकता हूं उसने t/2 सेव किया? t - t/2, उसने t/2 सेव किया, और वो t/2 किसके इक्वल है? जो 3 घंटे उसके सेव हुए। तो एक्चुअली उसके कितने घंटे लगने चाहिए? 6 घंटे लगने चाहिए भाई। तो कहना ही से एक्चुअल टाइम इज 6 आवर्स। कितना कवर करने में? 30 किलोमीटर करने में। हमारे पास डिस्टेंस है, हमारे पास टाइम है, तो क्या मैं उसकी स्पीड निकाल सकता हूं? कैन आई से स्पीड ऑफ x वुड बी इक्वल्स टू डिस्टेंस डिवाइडेड बाय टाइम। तो कैन आई से आंसर इज 5 किलोमीटर पर आवर, और यही इस क्वेश्चन का आंसर है।